अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका। मुझे आपको एक छोटा सा नुस्खा बताना है। पहले तो ये मेरी आप बीती है कि सुबह जब मैं नींद से उठा ना, तो मुझे हिचकी आ रही थी। और मैंने सारा दिन जो है ना वो बड़ा बर्दाश्त किया, छोटे छोटे टोटके किए, कानों को दबाया, सौंफ खाई, इलायचियाँ खाईं और बड़ी इलायची खाई, कहवा पिया। बिलीव करें कि तबीयत बहुत ही ख़राब हो गई थी और नमाज़ पढ़ने में भी मुश्किल आई सारा दिन। तो अभी जो है ना वो मेरे एक बड़े ही प्यारे बुज़ुर्ग ने ना एक छोटा सा मुझे नुस्खा बताया, जो कि बिल्कुल ही मामूली सा है, मगर मैं आपको सच में बता रहा हूँ कि मैंने अभी अभी इसको किया और उससे जो रिज़ल्ट हासिल हुए वो अब आपके सामने है कि मुझे हिचकी बिल्कुल भी नहीं आ रही। और वो है एक छोटा सा शापर। ये शापर जो हर घर में एट अ टाइम मौजूद होता है। तो आपने करना क्या है कि इसको अपने ना मुंह पर चढ़ा लेना है। और मैं इसको आपको अभी चढ़ा के दिखाता हूँ। होता क्या है कि जब हम इसे मुंह पे चढ़ा लेते हैं तो हमारी ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो दोनों ही प्रॉपर फेफड़ों में जाने लग जाती है। और क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड हम ज़्यादा खर्च कर रहे होते हैं, तो वो हमारे फेफड़ों में खून में जब जाती है तो उससे जो है वो जो हमारे मसल्स, फेफड़े के नीचे एक मसल होता है जो थोड़ा सा ख़राब होने की वजह से या उसकी थोड़ी सी कह लेंगे टाइमिंग अगर बेहतर नहीं है, तो उसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड प्रॉपर जो है जब वो ज़्यादा खून में जाती है तो उससे जो है ना वो हमारी हिचकी के जो मसाइल हैं ना वो दूर हो जाते हैं। तो आपने इसको कैसे चढ़ाना है मैं आपको करके अभी बता रहा हूँ, ये ज़रा गौर से देखिएगा। और फिर आपने जो है ना ऐसे सांस लेनी है। और जब आपने इसको सांस लेते रहना है ना तो आप देखिएगा कि आपके सांस लेते लेते ना आपकी हिचकी जो है ना वो दूर हो चुकी होगी। ये आज का एक छोटा सा नुस्खा है, आप इसको किसी भी दोस्त भाई को बहन को किसी को भी ये मसला हो जाता है तो आप इसको जो है ना वो टोटका कर सकते हैं और इसके फ़ौरी रिज़ल्ट ले सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो, लाइक एंड शेयर कीजिएगा। थैंक यू। सलामत रहें आप सब लोग। अस्सलाम वालेकुम।